लेना बिठाल देना जरा थोड़ा सा सॉफ्ट थोड़ा सा बिठाल देना। छोटे बच्चा है ना। चलो बैठा लेंगे अभी तुम्हें। इधर देखो बैठोगे हाथी बैठोगे बैठा लेंगे बैठा लेंगे। पाँच ले लेते हम लोग 500 रुपये लेके बैठाई लो तुम कब आना है बैठा रहा बचरा लो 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 खिलाओ जाओ क्या इसको पेडल वालो यार 20 रुपए की लाइए 20। कौन है? दूर रहो दूर रहो। मामा देखो नु आती राजा आती राजा कौन बता बैठेगा जरा बैठलवा दो हमें। कह रहा हूँ बैठलवा दो 50 रुपये दे दो 50 ले लेना 50 को तो नहीं अड़े आ कैसे।